अरे मम्मी मम्मी, अरे मम्मी तो घर पे ताला मार के चली गई है। एक काम करती हूँ, बहुत ही भूख लगी है, चलो दरवाजे के नीचे से चली जाती हूँ। बहुत ही हार्ड है, चलो लेकिन कोशिश तो करूंगी। चलो हाँ, ये तो कामयाब मैं हो गई। ताला भी ऑटोमेटिक टूट गया शायद। तो चलो अब यहाँ से एक जूस बनाती हूँ। इधर से पहला पानी डाल देती हूँ बाल्टी के अंदर। अब मैं इसमें थोड़ा मोरस डाल देती हूँ। वाह, अब तो टेस्टी टेस्टी जूस बनेगा। चलो अब इसको टूटी लगा के पीती हूँ, तब दुकान जाती हूँ। चलो जल्दी चले। चलो आज भी खजूर भी खा लेती हूँ। वाह क्या ही तो टेस्टी है। हर रोज की तरह मेरी खजूर एकदम टेस्टी होती है। मेरी दुकान की चीज ओपी है। अरे आंटी आंटी, मुझे एक मस्तन वाला खाना दो, जूस के साथ खाए ऐसा। अरे लाओ बेटा पैसे, और तुम्हारे सामने खा लो। अरे चलो आज तो चिकन पापड़ी खा लेती हूँ। तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर देना।